तो हम लोग आज फिर कंटिन्यू करेंगे कफ का पार्ट 3। तो आज जो पहली मेडिसिन है वो एंटीमोनियम टार्ट है। एंटीमोनियम टार्ट का जो भी केस होगा वो इतनी क्रिटिकल कंडीशन में होगा कि वो क्लिनिक पे जनरली नहीं आएगा, हमको विजिट करना पड़ेगा किसी के थ्रू। मतलब कॉल आएगी कि पेशेंट इतनी सीवियर कंडीशन में है। तो एंटीमोनियम टार्ट में क्या है कि सीवियर रैटलिंग होगी चेस्ट में और एक्सपेक्टोरेशन डिफिकल्ट होगा, ये तो सबको पता है ये चीज़। प्लस एंटीमोनियम टार्ट में क्या होगा, एग्रावेशन लेफ्ट साइड होगा, एम्लियोरेशन राइट साइड होगा लेटने पे, और एम्लियोरेशन सिटिंग अप होगा। और एंटीमोनियम टार्ट में क्या होगा कि कफ के टाइम पे उसको स्ट्रॉन्ग डिजायर फॉर सार एसिड्स थिंग और फ्रूट में एप्पल की डिजायर होगी। ये चीज़ होगा एंटीमोनियम टार्ट का। और एंटीमोनियम टार्ट में क्या है, एग्रावेशन फ्रॉम हॉट ड्रिंक एंड मिल्क है। और इसका कफ जैसे काली कार्प का कफ या काली ग्रुप का कफ रात के 2 से 3 के अराउंड एग्रावेट होता है, मॉर्निंग तक मिडनाइट के बाद होता है। तो इसका भी मिडनाइट के बाद एग्रावेट होता है और रात के 2-3 के अराउंड एग्रावेट होता है। और क्या इसमें एंटीमोनियम टार्ट में नक्स मॉस्काटा और ओपियम की तरीके ड्राउजीनेस स्लीपीनेस रहेगी, मतलब कफ के साथ ड्राउजीनेस स्लीपीनेस रहेगी। और इसमें क्या है कि कफ आफ्टर एंगर और इमोशन स्पेशली यूजफुल इन इन्फेंट एंड ओल्ड पीपल। और कॉन्कोमिटेंट एक कफ के साथ इसके क्या सिम्टम है, हीट एंड स्वेट ऑन पाम। एक है सिर्फ हीट है तो अलग सिम्टम हो जाएगा, एक है सिर्फ स्वेट है वो अलग सिम्टम हो जाएगा। इसमें क्या है, हीट के साथ स्वेट, हीट भी है स्वेट भी है पाम में। वाइट टंग एंड थर्स्टलेसनेस, इफ थर्स्टी एंड रेस्टलेस एंटीमोनियम आर्स। तो एंटीमोनियम ग्रुप की एक और रेमेडी एंटीमोनियम आर्स। अगर थर्स्टी होगा और रेस्टलेस होगा तो एंटीमोनियम आर्स हो जाएगी आर्सेनिक की वजह से। आर्सेनिक क्या होता है, रेस्टलेस होता है और थर्स्टी होता है। और अगर रेस्टलेस नहीं है, थर्स्टलेस है और वाइट टंग है तो एंटीमोनियम टार्ट। और क्या मिलेगा इसमें, कफ एम्लियोरेटेड राइट साइड, कफ एग्रावेटेड लाइंग ऑन लेफ्ट साइड, स्वेटिंग वाइल कफिंग विथ स्लीपीनेस। ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसका। कफ मतलब खांसते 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 समय उसको पसीना आ रहा है और नींद आ रही है। ये ऑब्जर्वेशन वाला पॉइंट है, पेशेंट नहीं बताएगा, हमको ऑब्जर्व करना रहेगा कि पेशेंट खांस रहा है और उसको नींद बहुत आ रही है, ड्राउजीनेस बहुत है और स्वेट बहुत ज़्यादा कर रहा है, और स्वेट स्पेशली पाम रीजन में। एंटीमोनियम टार्ट हैज द लॉन्गेस्ट rubric in Kent's repertory. Spring up child and clings to those around, call for help in hoarse voice और bend backwards and grasp at larynx। तो केंट का एक रूब्रिक है, बहुत बड़ा रूब्रिक है, ये पूरे केंट रिपर्टरी की सबसे बड़ा रूब्रिक है एंटीमोनियम टार्ट। इसमें कहने का मतलब यह है कि चाइल्ड ये होता है दूसरे को क्लिंग कर लेगा जैसे बोरैक्स करता है स्ट्रेमोनियम, और बार बार वीन करेगा हेल्प के लिए, और साथ में उसकी वॉइस होर्स होगी और जैसे ऐसे पीछे की तरफ बेंड करके अपना गला पकड़ेगा। ठीक है, तो ये एक रूब्रिक है, ये हमको ध्यान रखना मिल सकता है कभी। और एक और क्या है, केंट रिपर्टरी का यॉर्निंग एंड कफिंग कंसिक्यूटिवली, मतलब कफ के साथ यॉर्निंग। ये बहुत पेक्यूलियर सिम्टम, ये भी कहो पेशेंट ना बता पाए, ऑब्जर्वेशन वाला है कि पेशेंट खांस रहा है और खांसी जब कम हो जा रही तो यौन कर रहा है, जमाई ले रहा, फिर जब जमाई खत्म हो रही फिर खांसने लग रहा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें हमको बहुत पेक्यूलियर सिम्टम कुछ मिले, एक स्वेटिंग वाइल कफिंग विद ड्राउजीनेस स्लीपीनेस, दूसरा यॉर्निंग एंड कफिंग कंसिक्यूटिवली, और हीट एंड स्वेट ऑन पाम। ये एंटीमोनियम टार्ट थी। अब अगली रेमेडी साइलेशिया। साइलेशिया जनरली कब हम प्रेस्क्राइब करेंगे, ये तो मेंटल स्टेट पे दी जाती, कॉन्स्टिट्यूशनल रहेगी। लेकिन एक्यूट कफ में इसमें क्या है कि कफ शॉर्ट होगा, टाइट होगा, मतलब पैरोक्सिज्म लंबे नहीं होंगे, और एवरी 15 मिनट्स। इसका पेक्यूलियर सिम्टम है कि हर 15 मिनट पे कफ आएगा, कफ के पैरोक्सिज्म आएंगे। अब ये पेशेंट बताएगा, जब हम पूछेंगे कि कफ किस तरीके से आ रहा है, कितनी देर पे आ रहा है, कब बढ़ रहा है, कब कम हो रहा है, तो पेशेंट हो सकता है बताए कि 15 मिनट 10-15 मिनट तक आराम रहता है, फिर खांसी आ जाती, फिर आराम रहता है, फिर खांसी आ जाती, ऐसे चलता है। और साइलेशिया में क्या है, इसका जो एक्सपेक्टोरेशन होता है तो उसमें नोड्यूल्स और जैसे कि नहीं एक छोटी छोटी बॉल टाइप में गोल गोल ग्रेन्यूल्स टाइप के निकलते हैं एक्सपेक्टोरेशन के साथ, और वो जब उसको प्रेस करो या जब वो फूटते हैं तो उसमें से बहुत ऑफेंसिव स्मेल आती है, क्योंकि साइलेशिया डिस्चार्ज ऑफेंसिव होता है।
तो डीप सीटेड कफ विथ कोल्डनेस ऑफ सिंगल पार्ट, ये भी इंपॉर्टेंट है। साइलेशिया में पार्शियल चिलनेस रहती है, तो किसी सिंगल पार्ट की कोल्डनेस है और कफ के साथ। अब यहाँ पे हम रूब्रिक भी देख सकते हैं बीबीसीआर में। अगर फॉर एग्जांपल कोई पेशेंट खांस रहा है और कह रहा है कि जब से मेरे खांसी आ रही, मेरे मान के चलो कि दोनों कान ठंडे, या खांसी जब आती है दोनों कान ठंडे हो जाते हैं, तो हम लोग कॉन्कोमिटेंट सिम्टम में चले आएंगे। पार्शियल कोल्डनेस, कॉन्कोमिटेंट कफ ऐसे मिल सकता है, या कफ विद पार्शियल कोल्डनेस ऐसे मिल सकता है। फिर कफ एंड सोर थ्रोट विद एक्सपेक्टोरेशन ऑफ लिटिल ग्रेन्यूल्स लाइक शॉट विच स्मेल वेरी ऑफेंसिव, ये हमने बता दिया। और साइलेशिया में क्या होगा? कफ क्रोनिक, कफ डीप, डीप सीटेड, डीपर एंड डीपर कमिंग फ्रॉम, कफ परस्पायरेशन आफ्टर, ये इंपॉर्टेंट है कि परस्पायरेशन के बाद कफ आ रहा, पसीना पेशेंट को हो रहा उसके बाद कफ आ रहा। कफ कोल्ड एग्रावेशन, आर्म और हैंड फीट पार्ट सिंगल टेकिंग, किसी मान के चलो कि पेशेंट कह रहा है कि जब हम अपने मेरे इस हाथ में हवा लगती है, या इस हाथ में हवा लगती है, या मेरे किसी बॉडी के पार्ट में हवा लग जाती, मेरे खांसी आने लगती। मान के चलो पेशेंट कह रहा है कि हम सोते हैं, जब मेरा अपना फेस ब्लैंकेट के बाहर निकालते हैं और फेस पे हवा लगती पंखे की, तो हमको खांसी आने लगती। तो कफ एग्रावेटेड बाय कोल्ड एयर ड्राफ्ट ऑन अ सिंगल पार्ट, ऐसे हम समझेंगे। कफ चिल ड्यूरिंग एक्सपेक्टोरेशन विथ, चिल के टाइम कफ आ रहा। अगर किसी को कंपाउंड फीवर है और चिल्ड की स्टेज में, पेशेंट कह रहा है कि चिल की स्टेज में कफ आ रहा और साथ में एक्सपेक्टोरेशन है, तो वहां पे इंडिकेट होगी। अब अगली रेमेडी है सेनेगा। अब सेनेगा में क्या है कि सेनेगा जनरली कब इंडिकेट होती? अर्ली स्टेज में, लेकिन अर्ली स्टेज में मिस हो जाती बहुत से प्रैक्टिशनर से। तो सेनेगा इज स्पेशली इंडिकेटेड इन केस वी हैव मिस प्रेस्क्राइबिंग ब्रायोनिया और बेलाडोना। So if in a particular case we would have prescribed bryonia or belladonna in first 3 days, the patient would have not gone to Seneca state on the 6th day or 7th day. Seneca is dry cough at night, aggravated motion, pain in chest while coughing. और इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि sneezing after coughing। सेनेगा में स्नीजिंग आफ्टर कफिंग है, खांसी आएगी उसके बाद स्नीज आएगी। जनरली स्नीज पहले आती है फिर खांसी आती है, लेकिन इसमें पेक्यूलर सिम्टम क्या है? खांसी आ रही उसके बाद स्नीजिंग है, और खांसते समय स्टिचिस एंजाइटी है, स्टिचिंग पेन एंजाइटी है। और सेनेगा में क्या होगा? स्लो डेवलपिंग निमोनिया होगा, मतलब स्टार्टिंग में पेशेंट को धीरे धीरे कंजेशन स्टार्ट होगा, फीवर नहीं आएगा, सडन पे चेस्ट पेन नहीं होगा, स्लो डेवलपिंग निमोनिया होगा। तो जनरली पेशेंट भी ये नहीं समझ पाएगा, प्रैक्टिशनर भी ये नहीं समझ पाएगा कि इसको जो है निमोनिया स्टार्ट हो गया, तो इसका निमोनिया स्लो डेवलपिंग है। और इसमें क्या मिलेगा जब हम लोग इसका लंग्स की एस्कल्टेशन करेंगे? तो क्रेपिटेशन, वीजिंग मिलेगी, एन इंडिकेशन माइट फील लाइक काली बाइक्रोमिकम, बट द रेमेडी नीडेड इज सेनेगा। देयर इज वायलेंट कफ विद हाइपर एस्थीसिया ऑफ चेस्ट। पेशेंट सेनेगा की जनरली हॉट होता है, लेकिन क्या है कि स्लाइटस कोल्ड एयर एग्रावेशन होता है, मतलब पेशेंट हॉट है लेकिन स्लाइटस ड्राफ्ट ऑफ एयर कॉजेस कफ, कोल्ड भी नहीं ड्राफ्ट ऑफ एयर। पेशेंट हॉट है लेकिन पेशेंट कह रहा है अगर हल्का सा भी पंखा चल गया मेरे खांसी आ जाएगी। तो अब वो पेशेंट एग्रावेट हो रहा है, ऐसे हॉट से भी हॉट फील कर रहा, लेकिन जब वो पंखा चला रहा है या एसी चला रहा है उसको खांसी आने लग रही। सो दिस इज एन इंटरेस्टिंग कॉन्ट्राडिक्टरी सिम्टम, ये बहुत पेक्यूलियर हो गई। फिर सेनेगा में डेवलप कंप्लीट लॉस ऑफ वॉइस ड्यू टू सीवियर कफ, और सेनेगा में हम देखेंगे टोटल एफोनिया हो जाएगा कफ की वजह से, होर्सनेस उसके बाद एफोनिया। और लेटर स्टेज में पल्मोनरी एडेमा में सेनेगा सिमिलर हो जाएगी एपिस के, काली आयोड के। अब आगे हम देखेंगे सेनेगा का एक और इंपॉर्टेंट सिम्टम है कि अगर SpO2 फॉल डाउन होने के बाद चेस्ट में लेफ्ट चेस्ट में कोई स्पॉट बन जाए एक्सरे में, तो वहां पे सेनेगा क्लिनिकली इंडिकेट होती है। और सेनेगा क्या है? काली बाइक्रोमिकम प्लस इनिशियल स्टेज ऑफ एंटीमोनियम टार्ट। तो इसमें एक्सपेक्टोरेशन डिफिकल्ट है, जो एंटीमोनियम टार्ट का भी हमने बताया, प्लस काली बाइक्रोमिकम का वो ये पूरा एज अ होल। तो काली बाइक्रोमिकम प्लस हमको अगर एज एंटीमोनियम टार्ट दिख रही है तो सेनेगा हो जाएगा। अब काली बाइक्रोमिकम क्या था कि पेन इन स्पॉट्स, कफ डीप सीटेड, कफ विद स्टिंजी म्यूकस, कफ एग्रावेटेड एट मिडनाइट, वो सारी चीज मिलेगी। और हम सेनेगा में क्या देखेंगे? सेनेगा में हम ये देखेंगे कि सेनेगा कुड बी इंडिकेटेड इन ओल्ड पीपल एंड इन्फेंट्स एंड इट मस्ट बी डिफरेंशिएटेड विद एमोनियाकम गम। ओल्ड पीपल और इन्फेंट के में ये काफी इंडिकेट होती है।
इन ओल्ड पीपल सफरिंग फ्रॉम अस्थमा वी थिंक ऑफ एंटीमोनियम टाट। बस अगर ओल्ड पीपल के साथ एंटीमोनियम टाट के साथ काली बाइक्रोमिकम का भी स्टेट लग रहा है तो सेनेगा रेमेडी हो जाएगी। और इसमें क्या है कि सेनेगा should be compared with Kali bichromicum. Both remedies have similar expectoration, but discharge is yellow colored in Kali bi and white is Seneca. ये important, मतलब सेनेगा का डिस्चार्ज व्हाइट है, काली बाइक्रोमिकम का जनरली येलो। काली बाइक्रोमिकम का डिस्चार्ज, काली सल्फ का डिस्चार्ज, पल्सटीला का डिस्चार्ज, साइलेशिया का, ये सब येलो है। अदर डिफरेंशिएटिंग पॉइंट इज काली बाई कफ इज दैट इट इज अकम्पनीड बाय हेडेक एंड साइनोसाइटिस विच इज एग्रावेटेड बाय स्टूपिंग। काली बाई में क्या होता है, कफ के साथ हेडेक है और आगे झुकने पे एग्रावेट कर रहा है। और काली में क्या होता है, क्रैक सेंटर में होती है टंग पे। ये चीज सेनेगा में नहीं है। तो सेनेगा में ये चीज हमने देख ली पूरा। और हम देखेंगे इसका क्या है कि ब्रोंकियल कैटरा विथ सोर चेस्ट वॉल टू टच मच टफ म्यूकस बट डिफिकल्ट टू ब्रिंग अप। जैसे एंटीमोनियम टाट में क्या है कि रैटलिंग है लेकिन डिफिकल्ट एक्सपेक्टोरेशन है, वही चीज सेनेगा में मिल रही। आफ्टर ब्रायोनिया स्टेज और ब्रायोनिया फेलिंग टेंडेंसी टू लीव सोर एंड टेंडर स्पॉट। निमोनिया के बाद या SpO2 लो होने के बाद, जैसे कोविड में हो रहा था, ये सारी चीज होने के बाद अगर कोई एक्सरे में स्पॉट निकल के आ रहा है चेस्ट में, तो वहां पे सेनेगा इंडिकेट होती, अगर स्पेशली लेफ्ट साइड आ रहा है। और इसमें क्या था कि जनरली हॉट है और एग्रावेशन फ्रॉम कोल्ड एयर है, एग्रावेशन फ्रॉम ड्राफ्ट ऑफ एयर है। और इसमें हमको क्या मिलेगा, स्नीजिंग अटैक्स इन मॉर्निंग, स्नीजिंग अटैक्स इन मॉर्निंग, ये चीज मिल जाएगी। चेस्ट फील सोर एम्ब्ल्योरेशन मोशन, पेन इन चेस्ट एम्ब्ल्योरेटेड बाय मोशन। अब हम इसके कॉन्कोमिटेंट सिम्टम में आएंगे। कफ कॉन्कोमिटेंट पेन डिस्टेंट पार्ट, मतलब कफ खांसी आ रही है और बॉडी में पेन डिस्टेंस जगह पे हो रहा है। कफ कॉन्कोमिटेंट स्नीजिंग एट एंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसका। और कफ कॉन्कोमिटेंट रोनेस सोरनेस ऑफ चेस्ट। ये स्नीजिंग एट द एंड आ रही है, इसमें बहुत कम रेमेडी होगी अगर हम चेक करेंगे तो। स्नीजिंग कफ आफ्टर। अब हम इग्निशिया में आ जाएंगे। इग्निशिया में क्या है कि इग्निशिया के कॉन्ट्राडिक्टरी सिम्टम्स सारे होते हैं। तो इसमें क्या होगा कि पेशेंट जितना खांसेगा उतनी खांसी बढ़ेगी, जितना खांसी को रोकने की कोशिश करेगा उतनी कम होगी। जनरली खांसी जब आती है तो पेशेंट एम्ब्ल्यूरेटेड फील करता है, या खांसी जब आती है तो पेशेंट उसको रोकने की कोशिश नहीं करता है और खांसने के बाद उसको एम्ब्ल्यूरेशन होता है। इग्निशिया में क्या होगा, खांसी जब आएगी तो जितना ज्यादा खांसेगा उतनी ज्यादा उसकी खांसी बढ़ेगी, और जितना रोकेगा उतनी खांसी एग्रावेट होगी। तो इग्निशिया में क्या है इंपॉर्टेंट, इग्निशिया इज इंपॉर्टेंट फॉर सिंपैथेटिक कफ रिलेटेड टू रिमोट अफेक्शन लाइक यूट्रस ओवरी। और हमको क्या मिल सकता है कि फॉर एग्जांपल कोई लेडी है, उसका मेंसेस सप्रेस हो गया और उसका रिमोट इफेक्ट क्या रहा, उसी के बाद से कफ आने लगा, कॉन्कोमिटेंट सिम्टम हो गया। क्योंकि जनरली ये साइकोसोमेटिक डिजीजेस डेवलप करती है इग्निशिया, मतलब मेंटल स्टेट इसमें इंपॉर्टेंट है। और इग्निशिया में क्या मिलेगा, कफ या रेस्पिरेटरी डिफिकल्टी एम्ब्ल्योरेटेड बाय वॉकिंग, मतलब डिस्निया है, रेस्पिरेशन डिफिकल्ट है और वॉकिंग से एम्ब्ल्योरेशन है। तो और इग्निशिया में क्या होगा कि रेस्पिरेशन डिफिकल्ट एम्ब्ल्योरेटेड बाय वॉकिंग या एम्ब्ल्योरेटेड बाय फास्ट वॉकिंग। इग्निशिया में ये मतलब रेस्पिरेशन डिफिकल्ट है, वॉकिंग पे एम्ब्ल्योरेशन है। और इग्निशिया में क्या होगा, रेस्पिरेशन डिफिकल्ट है और वॉकिंग अगेंस्ट द विंड भी एम्ब्ल्योरेशन है। मतलब अगेंस्ट द विंड मतलब हवा लग रही है, प्रेशर लग रहा है, तो उसके अगेंस्ट में भी एम्ब्ल्योरेशन है। और हम क्या देखेंगे इग्निशिया में, कफ कफिंग एंडिंग इन सॉबिंग। सॉबिंग का मतलब जैसे ऐसे ऐसे सांस भरता है पेशेंट, उसको सॉबिंग बोलते हैं। कफ कफिंग एग्रावेशन सप्रेशन एम्ब्ल्योरेशन, जितना ज्यादा कफ कर रहा है उतना ज्यादा एग्रावेशन है, जितना ज्यादा सप्रेस कर रहा है उतना एम्ब्ल्योरेशन है। जनरली इसका ऑपोजिट होता है। और इग्निशिया में क्या है कि कफ के साथ कॉन्कोमिटेंट सिम्टम हमको ग्लोबस हिस्टेरिकस मिलता है या लंप इन थ्रोट। ग्लोबस हिस्टेरिकस का मतलब पेशेंट को ऐसा लगेगा कि कुछ बॉल लाइक ऑब्जेक्ट या राउंड ऑब्जेक्ट कोई अराइज कर रहा है, ये स्टमक के पिट से पूरा आ रहा है थ्रोट तक, इसोफेगस तक, या ऐसा लगेगा कि थ्रोट में कोई लंप है, बॉल फंसी हुई है। अब नेक्स्ट रेमेडी है एक्लाइफा इंडिका। एक्लाइफा इंडिका जनरली लास्ट स्टेज ऑफ निमोनिया और कैंसर के स्टेज में इंडिकेट होती है, ठीक है। अब एक्लाइफा इंडिका में क्या है कि इसका जो क्लिनिकल कंफर्मेटरी सिम्टम है कि कफ विद हिमोप्टाइसिस, प्रोफ्यूज हिमरेज और लूज होगा,
जनरली उतना पेनफुल नहीं होगा। लूज पेनलेस हिमरेज, ये चीज मिलेगी। पेन मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता। और साथ में इसका कंकोमिटेंट सिम्टम क्या है कि स्प्लटरिंग डायरिया। स्प्लटरिंग स्प्लटरिंग मतलब एक होता है कि डायरिया ज्यादा हो रहा है, एक होता है कि एक बार में पूरा स्प्लटर कट जा रहा है, जैसे और रेमेडीज में हमको दिखता है जब हम डायरिया की पढ़ेंगे। तो इसमें क्या है, कॉन्कोमिटेंट सिम्टम स्प्लटरिंग डायरिया के साथ कफ है, और कफ विद सीवियर हेमरेज या हेमोप्टाइसिस। तो ये कैंसर के स्टेज में इंडिकेट होगी। फाइब्रोसिस, सार्कोइडोसिस, मेटास्टेसिस टू लंग। मेन इंडिकेशन इज एक्लाइफाइज हेमोप्टाइसिस विद ड्राई कफ विद ब्राइट रेड ब्लीडिंग। और अगर यही डार्क ब्लीडिंग हो जाए तो फाइकस हो जाएगी, फाइकस रेमेडी। लेकिन ब्राइट है तो एक्लाइफा। और क्या होगा, कॉन्कोमिटेंट सिम्टम बता दिया, नॉइजी डायरिया, स्प्लटरिंग, नॉइजी डायरिया। एक्लाइफा इंडिका में एक और चीज होगी, वो पेशेंट कहेगा अभी हमको मरना नहीं है, मतलब ये कहेगा कि हमको मरना नहीं है, अभी हमको नहीं मरना। इस टाइप से एक मेंटल सिम्टम इसका है। कफ ड्राई वायलेंट एक्सपेक्टोरेशन बिफोर ब्लडी। और ये होगा कि जब एक्सपेक्टोरेशन होता है उससे पहले इसको बहुत सीवियर खांसी आएगी, ड्राई वायलेंट खांसी आएगी, और उसके बाद एंड होगा किसमें, ब्लडी एक्सपेक्टोरेशन। तो ये इसका मेन है। ये कैंसर के स्टेजेस में, कैंसर ऑफ लंग में, फाइब्रोसिस में, वहां पे इंडिकेट होती, अगर कॉन्कोमिटेंट सिम्टम डायरिया मिलना चाहिए। और इसका एक चीज और, एग्रावेशन शायद मॉर्निंग में, इसका यहाँ पे मेंशन नहीं। अब विरेट्रम एल्बम क्या है, विरेट्रम एल्बम का सिम्टम जनरली ब्रोमियम के सिमिलर है। जैसे ब्रोमियम में हमने बताया कि ओवर हीटेड के बाद कूल डाउन हो जाए, जैसे सन से आया और ठंडा पानी पी लेना, या बहुत ओवर हीटेड है बॉडी, अचानक से ठंडे रूम में आ जाना, फिर खांसी डेवलप हो जाना। तो ये चीज विरेट्रम एल्बम में मिलेगी। निमोनिया के स्टेजेस में इंडिकेट होती है, अर्ली स्टेज में भी, लास्ट स्टेज में भी। और विरेट्रम एल्बम में क्या मिलेगा जनरली कि स्वेट, कोल्ड स्वेट मिलेगा फोरहेड पे, ये मिल सकता है। और एग्रावेशन इन वार्म रूम, ये इंपॉर्टेंट है, हॉट रेमेडी है। और क्या मिलेगा, पेशेंट एक्सपीरियंसेस सफोकेटिव स्पाज्म विद कफिंग कॉज्ड बाय कॉन्स्ट्रिक्शन ऑफ लेरिंग्स। और विरेट्रम एल्बम में स्पाज्म पड़ेगा लेरिंग्स में, लेरिंग्स में लगेगा, पेशेंट को खिंचाव हो रहा है, कोई चीज रुक रही है, खिंच रही है, इस टाइप से उसको सेंसेशन होगा। कफ एग्रावेटेड इन वार्म रूम आफ्टर ईटिंग और ड्रिंकिंग कोल्ड वाटर और आफ्टर क्राइंग। कफ क्राइंग से भी एग्रावेट हो रही है, कोल्ड वाटर ड्रिंक से भी एग्रावेट हो रही है। पेशेंट कंप्लेंट्स लूज रेटलिंग कफ विद ब्रेथलेसनेस, कोल्ड स्वेट ऑन फोरहेड, ये इसका इंपॉर्टेंट है। यही चीज इसके डायरिया में भी मिलती है कि डायरिया विद कोल्ड स्वेट, कोलैप्स में भी मिलती है, कन्वर्जन में भी मिलती है। तो ये विरेट्रम एल्बम का जनरल पेक्यूलियर सिम्टम है। एंड फील्स बेटर बाय सिटिंग स्टिल। और पेशेंट क्या है, चिली पेशेंट है, हॉट भी हो सकता है, चिली भी हो सकता है। चिली पेशेंट है, परस्पायरेशन ऑन फोरहेड है, डिजायर सार फूड एंड कोल्ड ड्रिंक। परस्पायरेशन ऑन फोरहेड है, डिजायर सार फूड एंड कोल्ड ड्रिंक। कफ सिटिंग एम्बुलेशन स्टिल, मतलब पेशेंट ये कह रहा है कि हम जब खांसी आ रही चुपचाप एक ही जगह बैठ रहे हैं तो मेरे खांसी आ रहा है, थोड़ा सा भी हम किसी से बात कर रहे हैं या इधर उधर देख रहे हैं, मूवमेंट कर रहे हैं, मेरे खांसी बढ़ जा रही। अब नेक्स्ट रेमेडी हम देखेंगे ऑक्सीमम सैंक। ऑक्सीमम सैंक स्मॉल शॉर्ट एक्टिंग रेमेडी है, तुलसी से बनी है, इंडियन रेमेडी है। ऑक्सीमम सैंक इज एन इंपॉर्टेंट रेमेडी फॉर चिल्ड्रन। तो इसमें इरिटेबिलिटी लाइक सिना मिलेगी, रेस्टलेसनेस लाइक ट्यूबरकुलाइनम। अगर सिना जैसी इरिटेबिलिटी है और ट्यूबरकुलाइनम जैसी रेस्टलेसनेस है और ड्राइनेस ऑफ माउथ ब्रायोनिया जैसी है, तो रेमेडी ऑक्सीमम सैंक हो जाएगी। मतलब ड्राइनेस हो गया ब्रायोनिया वाली, रेस्टलेसनेस ट्यूबरकुलाइनम वाली, और ये इरिटेबिलिटी सिना कैमोमिला वाली, जनरली सिना वाली, तो रेमेडी ऑक्सीमम सैंक। अब ये जनरली अगर हम देखें तो ये कफ में प्रेस्क्राइब नहीं होती, लेकिन अगर हमको ये चीज मिल गई तो इंडिकेट हो जाएगी। ऑक्सीमम सैंक हैज कफ विद सीवियर पेन इन चेस्ट एंड ड्राउजीनेस। अभी हमने एक और रेमेडी पढ़ी थी कफ विद ड्राउजीनेस में, एंटीमोनियम टार्ट, तो इसमें भी ड्राउजीनेस है और चेस्ट पेन है। द कन्फर्मेटरी सिम्टम फॉर ऑक्सीमम सैंक आर बर्निंग एंड टिंगलिंग पेन इन पाम एंड फीट ड्यूरिंग फीवर, डिजायर फॉर कोल्ड वाटर एंड फ्रूट जूस एंड आइस ड्यूरिंग फीवर। कन्फर्मेटरी सिम्टम इसका क्या है, फीवर के दौरान कोल्ड वाटर की डिजायर है, आइस वाटर की डिजायर है फीवर के दौरान, और साथ में बर्निंग टिंगलिंग पेन है। एक होता है कि सिर्फ हीट है पाम में, एक होता है कि बर्निंग पेन है। बर्निंग पेन अलग चीज हो गई, हीट अलग चीज हो गई। हीट में सिर्फ हीट रहेगी, पेन नहीं रहेगा। इसमें बर्निंग पेन और टिंगलिंग भी है, टिंगलिंग मतलब झंझनाहट टाइप का, ये चीज मिलेगी। और आइस डिजायर, आइस कोल्ड ड्रिंक डिजायर
फ्रूट जूस डिजायर ड्यूरिंग फीवर। तो अगर फीवर के साथ किसी बच्चे को कफ या फीवर है, उसके साथ उसको कफ है, कफ के साथ ड्राउजीनेस भी है, साथ में कोल्ड वाटर डिजायर है, स्ट्रॉन्ग आईसी डिजायर है, साथ में अगर हमको ये मिल गया बर्निंग पेन मिल गया, साथ में रेस्टलेसनेस ट्यूबरकुलाइनम की, ब्रायोनिया की इरिटेबिलिटी और ड्राइनेस, सिना की इरिटेबिलिटी, तो रेमडी ऑक्सीमम सैंक हो जाएगी। लैक्राइमेशन हॉट है, हॉट फ्लशेस, इन अस्थमा कैनॉट लाई ऑन बेड, वाइल वाइट कोटिंग ऑन टंग ब्राइट रेड। टंग ब्राइट रेड है बेस पे और ऊपर व्हाइट कोटिंग। रूब्रिक्स इसके क्या है, जनरलिटीज, फूड एंड ड्रिंक, कोल्ड ड्रिंक, वाटर, एग्रावेशन। एक और रूब्रिक इसमें पेक्यूलियर हो गया कि फीवर के दौरान कोल्ड ड्रिंक डिजायर हो रही है लेकिन वही एग्रावेट भी कर रहा पीने पे, तो डिजायर थिंग्स विच एग्रावेट रूब्रिक है। फिर एक्सट्रीमिटीज, पेन, बर्निंग, स्मार्टिंग, लोअर लिम, कफ ड्यूरिंग। फिर टिंगलिंग, बर्निंग पेन इन हैंड एंड पाम, ये हो गया, तो ऑक्सीमम सैंक हो गए। अब अगली रेमेडी हम आते हैं सीपिया पे। सीपिया is neglected remedy in cough neglected, chronic neglected cough that drags on is the main symptom given by Dr. Fatak. The remedy is not commonly prescribed for cough but it is more indicated in cough with sepia like symptom. तो सीपिया जैसे अभी हमने साइलेशिया बताया, ये भी मेंटल स्टेट पे जैसे इग्निशिया बताया, इसमें मेंटल सिम्टम लेना जरूरी है तभी इंडिकेट होगी। पेशेंट कंप्लेन्स ऑफ कफ वाइल लाइंग ऑन लेफ्ट साइड, better when raising the head or turning on left side. There is a rotten egg taste in mouth during cough aggravated in fog. और सीपिया में क्या है कि कफ के साथ जो ऑफेंसिवनेस होगी वो सड़े अंडे जैसी होगी और कफ मिस्ट में एग्रावेट करेगा। फॉग में हो गया, मिस्ट में हो गया, जो ओस का महीना स्टार्ट हो जाता है, ये अक्टूबर नवंबर वाला, तो ये चीज है। और इग्निशिया में क्या हमको मिलेगा, ड्रैगिंग हैवीनेस मिलेगी। तो ड्रैगिंग हैवीनेस हमको इसमें जनरली कहाँ मिल सकती है, चेस्ट में मिलेगी, क्योंकि इग्निशिया में क्या है, इग्निशिया कह रहे हैं, सीपिया में क्या है, लैक्सनेस, लूजनेस मिलती है। तो यहाँ पे लूजनेस, ड्रैगिंगनेस, हैवीनेस हमको स्टेर्नम रीजन में मिल सकती है कि कोई चीज नीचे ड्रैग कर रही है कफ के साथ। पेशेंट ये कहेगा कि कफ ऊपर निकलता है तो नीचे कुछ ऐसा लगता है ड्रैग कर रहा। और कफ ड्यूरिंग यूरिनेशन, हाइड्रोमेट्रा इन न्यूरेल्जिया एंड फेशियल। तो कफ के साथ फेशियल न्यूरेल्जिया, ये भी कॉन्कोमिटेंट सिम्टम हो गए। कफ के साथ यूट्रस में जो है ड्रॉप्सी, ये भी। अब अगर फॉर एग्जांपल कोई लेडी है, उसको क्रोनिक कफ है और अल्ट्रासाउंड में ये है कि यूट्रस में ड्रॉप्सी है, फेलोपियन ट्यूब में ड्रॉप्सी, हाइड्रोसाल्पिंग्स वगैरह है, और हमने देख लिया कि हैवीनेस भी है और जनरल स्टेट उसका मेंटल सीपिया लाइक है, तो रेमेडी सीपिया हो जाएगी। कफ एग्रावेटेड लाइंग ऑन लेफ्ट साइड, एम्ब्लोरेटेड नहीं, एम्ब्लोरेटेड लाइंग और राइट साइड है, एग्रावेटेड लाइंग और लेफ्ट साइड है। अब हम कैप्सिकम में आ गए। कैप्सिकम में क्या है कि कैप्सिकम में कफ विद पेन एट डिस्टेंट पार्ट, ये चीज हो गई। होम सिकनेस मिलेगी, मेंटल सिम्टम, और क्या मिलेगा, इरिटेबिलिटी मिलेगी। और कैप्सिकम में क्या है कि जो चीज उसको कही जाएगी उसका जस्ट अपोजिट करेगा, एक्यूट में भी क्रोनिक में भी। तो कैप्सिकम में एक चीज और है, उसको टिलेंजेक्टेशिया हमको साफ साफ ऑब्जर्वेबल होगा। यहां पे हमको दिखेगा कि स्मॉल कैपिलरीज जो हमारे नोज पे होती हैं, चीक्स पे होती हैं, वो डायलेटेड रहेंगी। ये कफ के साथ हमको फिजिकल अपीयरेंस में मिल सकता है, ऑब्जर्व हो सकता है। तो कैप्सिकम इज वेल नोन फॉर इट्स पेक्यूलियर कफ सिम्टम, द ड्राई कफ कॉज सडन मूवमेंट ऑफ होल बॉडी। और कैप्सिकम में क्या है कि कफ के साथ पूरी बॉडी मूव कर रही है। एक होता है कि जनरली पेशेंट हल्का फुल्का मूव करता है, इसमें पूरा मूव करेगा, कफ शेकिंग कफ है। और हमको क्या मिलेगी, ऑफेंसिवनेस, ब्रेथ फ्रॉम माउथ, और कॉन्कोमिटेंट क्या, डिस्टेंट पार्ट पेन, जॉइंट्स में पेन हो रहा। पेशेंट जनरली कैप्सिकम का क्या रिप्रेजेंट करता है, कैन ने लिखा है कि खांसते समय जॉइंट्स पकड़ लेगा, घुटना पकड़ लेगा पेशेंट, एंकल पकड़ लेगा, थाई पकड़ लेगा, इस टाइप से स्पेशली जॉइंट्स पकड़ेगा, नी जॉइंट। और क्या मिलेगा हमको इसमें, कैप्सिकम, शिमला मिर्च है तो क्या मिलेगा इसमें, बर्निंग मिलेगी, सीवियर बर्निंग मिल सकती है, बर्निंग इन टिप ऑफ टंग, बर्निंग इन होल टंग, बर्निंग इन चेस्ट, रॉनेस, ये सारी चीज मिलेगी। और इसमें क्या है, एंग्री इरिटेबल रेमेडी, कफ एंगर आफ्टर, इंडिग्नेशन आफ्टर, एंगर आफ्टर, ये चीज मिलेगी। और क्या मिलेगा, कफ ड्यूरिंग लिम्स सडन पेन इन वन और अनदर, कफ के साथ सडनली लिम्स में पेन स्टार्ट। पेशेंट कह रहा है कि जैसे ही खांसते हैं मेरे पैर में दर्द होने लगता है, फिर एक पैर से दूसरे पैर में जाता है, ऐसे बदलता रहता है। अब नेक्स्ट रेमेडी है
कोनियम। अब कोनियम में जनरली हम क्या देखेंगे कि कोनियम का पेशेंट तो जनरली पहले हम मेंटल समझे कि टोटल सबसे आउटकास्ट हो जाएगा। एक्यूट क्रोनिक में तो ऐसा होता ही है कॉन्स्टिट्यूशनली, एक्यूट में भी वो डिजायर टू बी लाई डाउन और डिजायर टू बी पैक्ड इन अ क्लोज रूम, एक बंद कमरे में रहना चाहेगा और कमरे में लाइट कोई ना हो, किसी से इंटरेक्शन ना हो। कोनियम ऐसा इंटरेक्ट करेगा। शंस द सोसाइटी, शंस द पीपल, शंस द फैमिली मेंबर्स। तो कोनियम इज नॉट टिपिकली कंसिडर्ड अ रेमेडी फॉर कफ बट इट कैन बी इफेक्टिव especially for children and older men when cough is aggravated on lying down. The other keynote of conium is dryness in larynx. Larynx में dryness मिलेगी। Cough is the only remedy for conium is the only remedy for cough during pregnancy especially at night. तो अगर नाइट में सिर्फ स्पेशली एट नाइट अगर सिर्फ नाइट में कफ आ रहा प्रेगनेंसी में तो कोनियम रेमेडी। इन स्पॉन्जिया देयर इज मोर सफोकेशन है। कोनियम में सफोकेशन उतना नहीं है। कोनियम पेशेंट जनरली चिली होते हैं, इरिटेबल होते हैं, ईगोइस्टिक होंगे। ये हमको मेंटल स्टेट मिल सकता है। और हम क्या देखेंगे कोनियम में, वर्टाइगो कॉन्कोमिटेंट सिम्टम मिलेगा। कोनियम में क्या है कि मिल्क एग्रावेशन होता है, डायरिया भी मिल सकता है कोनियम में, वर्टाइगो के साथ डायरिया भी मिल सकता है और कफ भी मिल सकता है। मेंसिस के बिफोर कफ एग्रावेट हो रहा है। और क्या मिलेगा, ड्रीम्स ऑफ बीन परस्यूड। अम्लीफेरी फैमिली की है तो सडन अनएक्सपेक्टेड अटैक सेंसेशन है इसका। तो पेशेंट का एलिमेंट्स भी वहीं से आया होगा, हो सकता हो कि क्वारल्स हुआ हो घर में किसी से, तो अनएक्सपेक्टेडली उसने ये परसीव किया हो। तो कोनियम में ये चीज है। और हम क्या देखेंगे, मेन इसका क्या है कि डिजायर टू लाई डाउन, लेकिन लाइंग डाउन एग्रावेशन है। तो पेशेंट अकेला अपने आप को सबसे अलग करके एक रूम में बंद कर लेगा, बंद इन द सेंस एक रूम में बैठा रहेगा अंधेरा करके। कोनियम इस टाइप से, लाइट डिजायर एब्सेंट होगी इसमें, ये चीज है। अब हम फॉस्फोरस में आ गए। फॉस्फोरस इज डीप एक्टिंग रेमेडी इन लंग्स, ये सबको पता है। हिमरेजिक कॉन्स्टिट्यूशन होता है इसका ट्यूबरकुलर मियाज में। और फॉस्फोरस का जो कफ है वो कांस्टेंट होगा, टिकलिंग होगी लैरिंग्स में और एक्सपेक्टोरेशन इजी होगा। जैसे र्यूमेक्स में क्या था, टिकलिंग इन लैरिंग्स कांस्टेंट बट विदाउट एक्सपेक्टोरेशन। इसमें टिकलिंग इन लैरिंग्स कांस्टेंट बट विद एक्सपेक्टोरेशन, ये हमको ध्यान रखना है। और फॉस्फोरस का हमको देखना है कि हरीडनेस, रेस्टलेसनेस और मेंटल स्टेट भी वैसा होगा, डिजायर टू मैग्नेटाइज और उस टाइप से इमोशनल होगा, वीपिंग भी मिल सकती है। टेक्स कोल्ड इजिली, मूव क्विकली डाउन ब्रोंकियल ट्रैकिया, कफ वर्स इन इवनिंग, कैनॉट स्पीक एज इट हर्ट, कफ एग्रावेशन ऑन एंटरिंग अ रूम, गोइंग फ्रॉम हॉट टू कोल्ड। तो हॉट से कोल्ड में आ रहे हैं तो कफ एग्रावेट हो रहा है। ब्रायोनिया में क्या है, हॉट से कोल्ड में आ रहे हैं तो कफ एग्रावेट हो रहा है फॉस्फोरस में। और ब्रायोनिया में क्या है कि हॉट से कोल्ड में जा रहे हैं तो कफ एम्ब्ल्यूरेट हो रहा है। या ब्रायोनिया में क्या है कि रूम से बाहर जा रहे हैं तो कफ एम्ब्ल्यूरेट हो रहा है। ये चीज मिल गई। और हमको क्या मिलेगा, टाइटनेस इन चेस्ट, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, ये तो जनरल सिम्टम है। वेट, बर्निंग पेन इन लैरिंग्स, बर्निंग में मिलेगी फॉस्फोरस में। बर्निंग बिटवीन शोल्डर, ये इंपॉर्टेंट है, दोनों स्कैपुला के बीच में या जस्ट यहाँ पे सर्वाइकल मान के चलो कि C6 C7 रीजन में, तो वहां पे बर्निंग मिल सकती है। और इसका कफ किसका सिमिलर होगा, र्यूमेक्स, कॉस्टिकम, ब्रायोनिया, सल्फर, ये चीज हो गई। कफ एग्रावेशन ऑन लाइंग ऑन लेफ्ट साइड, कफ इन 2-3 पैरोक्सिज्म, ये भी मिल सकता है। अब अगली रेमेडी है कोकस कैक्टाई। कोकस कैक्टाई में क्या है कि पेशेंट ये कहेगा कि ठंडी हवा लगती है, इनहेल करते हैं, कफ में आराम हो जाता है, ये बहुत पेक्यूलियर है। या गर्म से ठंडे में जाते, मान के चलो कि गर्म बाहर से आए, बाहर गर्म था, अंदर एसी चल रहा था, ठंडे रूम में आ गए, कफ में आराम हो गया। तो कफ ऑन इनहेलिंग या एक्सपोजर टू कोल्ड एयर, ड्राई कोल्ड एयर एम्ब्ल्यूरेशन। आई गेट कफ व्हेन आई गेट अप इन मॉर्निंग एंड स्पेशली आफ्टर आई ब्रश माई टीथ। और क्या है, मॉर्निंग में एग्रावेशन है, ब्रशिंग टीथ एग्रावेशन है। और क्या मिलेगा, कोकस कैक्टाई स्टार्ट विद अ ड्राई कफ बट लेटर बिकम लूज लाइक काली वाइट, कफ एम्ब्ल्यूरेटेड अपॉन ईटिंग, ये इंपॉर्टेंट, आफ्टर ईटिंग कोल्ड फूड। जैसे अभी हमने बताया कोल्ड एयर से भी एम्ब्ल्यूरेशन है, इसमें कोल्ड फूड से भी एम्ब्ल्यूरेशन है, दोनों चीजें। कोकस कैक्टाई शुड बी कंसिडर्ड इन चिल्ड्रन हु आर वेरी रेस्टलेस, शार्प एंड कंप्लेनिंग। और इन किन चिल्ड्रन में इंडिकेट होती है, जो चिल्ड्रन रेस्टलेस होते हैं और शार्प होते हैं और कंप्लेनिंग होते हैं। मतलब
कंप्लेनिंग इन द सेंस कि इरिटेबल भी हो सकते हैं, कंप्लेन करेंगे, डिमांड भी करेंगे, डिमांडिंग होंगे, लेकिन साथ में रेस्टलेस हैं और शार्प हैं। ये चीज़ हो गई। कोल्ड ड्रिंक एम्लियोरेट, कोल्ड फूड एम्लियोरेट, कोल्ड एयर एम्लियोरेट, ये कोकस का एक्टाई का इंपॉर्टेंट। एक और हम शॉर्ट रेमेडी देखते हैं, मेंथा पाइपरिटा। पेपरमेंट से बनी है फैमिली लेविएटी। तो मेंथा पाइपरिटा इज इंडिकेटेड इन ड्राई कफ ऑफ विंटर। विंटर के ड्राई कफ में इंडिकेट होगी। ऑन एक्सपोजर टू स्लाइटेस्ट ड्राफ्ट ऑफ एयर, कफ एग्रावेटेड बाय इंस्पायरिंग एंड रीडिंग लाउड। ठंडी हवा इंस्पायर करने पे एग्रावेट हो रहा है या तेज बोलने पे एग्रावेट हो रहा है। ड्राई कफ कॉज बाय पैसेज ऑफ एयर इनटू लैरिंग्स और बाय स्पीकिंग। इरिटेबल कफ फ्रॉम सुप्रास्टर्नल फोसा, एग्रावेशन कोल्ड एयर, यहां से इरिटेट हो रहा है कफ, जैसे रूमेक्स में हो रहा है। लेकिन इसमें क्या है कि कोल्ड एयर इनहेल करने पे और विंटर में। कफ एग्रावेटेड आफ्टर एक्सपोजर टू फॉग और फ्यूल एग्जॉस्ट। आफ्टर एक्सपोजर टू फॉग में सीपिया भी है और मेंथा भी है। तो आज इतनी रखने का बस, ठीक।